Mohsin? Mayur, standing team player. हेलो हेलो माइक छे हेलो बात है, हम जितना भी नेवड़ा पुटमैन फाउंडेशन का शुक्रिया अदा करें उतना कम होगा। क्या आप सब जानते हैं कि हमारे देश में क्रिकेट एक धर्म है, क्रिकेट देखा नहीं जाता, क्रिकेट खेला जाता है। और आज टुडे इज द स्पेशल गेस्ट ऑफ ऑनर, वी विल बी हैविंग One of the acted in English language films also, and most importantly, one thing that we would like to specially mention here, that Mr. Sunil Shetty is associated with a lot of charities, a lot of NGOs. हमारे इंडियन टीम के लाइनअप में है स्वयं कप्तान रमेश सरतपे, अतुल श्रीवास मैंने तो ऊपर बैठा मेन मेन टीम के ऊपर ही बैठे में काबिले तारीफ बात है जो आज इस मुकाम पर डिसेबल्ड स्पोर्टिंग सोसाइटी ने इस पूरे अरे भाई जस्ट अराइव्ड ही इज ऑलरेडी एंटर्ड द गेट्स ऑफ गोरेगांव स्पोर्ट्स क्लब एंड ही शुड बी हियर एनी पॉइंट इन टाइम नाउ व्हाट अ फैंटास्टिक ओकेशन फॉर द इंडियन व्हीलचेयर टीम द बांग्लादेश व्हीलचेयर टीम यार Wow, this is really going to inspire each and every cricket out here. What a moment here. Big, big moment in their careers. और सुनील शेट्टी साहब से बेहतरीन शख्सियत इस इवेंट के लिए हमें नहीं उपलब्ध हो सकती, इस बात में कोई संदेह नहीं। What a fantastic... उनकी वाइफ और उनकी डॉटर के माध्यम से डू सम फैंटास्टिक वर्क फॉर एनिमल वेलफेयर यू ऑल्सो इन्वॉल्व विद लॉट ऑफ चैरिटी वर्क फॉर द अंडरप्रिविलेज्ड चिल्ड्रन वन ऑफ द फाइनेस्ट एक्टर्स दैट बॉलीवुड हैज एवर सीन अ बिग बिग Association team.
क्या हो सकती है। और बहुत ही बड़ी बात होगी कि सुनील शेट्टी साहब यहाँ पर स्वयं मौजूद है और सबसे पहले उन्होंने आपके कैंप में आने का निर्णय लिया ताकि ये हमारे भारत के मेहमान नवाजी का एक बहुत ही विशेष पहलू। Yes, one of the finest Bollywood action heroes. He's acted in more than 110 films across Bollywood, South Indian film industry. He's also done quite a few English language films. He's an actor, he's an entrepreneur who's got lots of fashion boutiques all over India being handled by his wife. He does a lot of charity work with the whole family, including his wife and daughter are associated in a big, big way. ये भाई मोबाइल था। और ऐसी पर्सनालिटी आज यहाँ पर इस क्रिकेट इवेंट के लिए मौजूद है, ये हमारे लिए एक बहुत ही बड़ी बात है। That you could ever come across. Yeah! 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 Thank you, sir. I mentioned that he's a fantastic human being and you all are getting to witness it here. मुझे कहने की कोई आवश्यकता नहीं है। Thank you. जैसे ही सुनील शेट्टी साहब स्टेज पर आएंगे मैं दरख्वास्त करूंगा हमारे दो कलाकारों से कि सेंटर पीच पर अपने स्क्रीन के साथ आप पहुंचे। मैं दोनों हमारे अंपायर से भी दरख्वास्त करता हूं कि you also be in readiness for the opening function in the toss of the first match. Yes, we've got the famed actor, producer, entrepreneur, philanthropist, Mr. Sunil Shetty here. It's a photo opportunity time and itna to banta hi hai. And is in a very cheerful mood. And why not? He's come here with all his heart. He's indeed come here to encourage each and every cricketer. He's not just here, come here to just fill up the boots of the team guys. He's here to indeed be involved in the thick of things to encourage cricketers. Once again, a big thank you. Human being Sunil Shetty. What a charismatic man. Sir, welcome, sir. It's indeed a fantastic moment, not only for both the teams, but indeed. For all the organizers as well. अरे क्या कर रहा है? Yes, it's going to be toss time, and before Mr. Sunil Shetty and all the esteemed guests walk onto the
set the pitch for the toss of this second match in this series between Bangladesh and India. I request yes, both the teams and the caps to be please get out the set the pitch. Yes, we have the noted Bollywood actor, producer, who's done more than 110 films and who's got a lot of boutiques all over the nation, a lot of restaurants specializing in South Indian cuisine all over India, and more than anything else, he's associated big time with a lot of charities and NGOs. He, his wife and daughter do some fantastic charity work. They are associated with animal welfare, which is indeed a big cause. They also do a lot of work for the underprivileged children. Itna to maine padha hai aur itna meri samajh mein hai. Lekin iske alawa, Sunil Shetty ji ke madhyam se bahut sara aisa ek kaam hota hai jinke bare mein hame kuch pata nahi hai. Because he always cricket team and the Bangladesh wheelchair cricket team, we have a lot of personalities across. So, do we go to the toss? Yes. करो ना तो कब करोगे यार? Yes, the man of the moment, the chief guest for this second match between India and Bangladesh, walking onto the center pitch for the toss of the match. Yes, एक बहुत ही बड़ा पल है यहाँ पर डिसेबल्ड स्पोर्टिंग सोसाइटी जिनके माध्यम से इस इवेंट को अंजाम दिया गया है. नेवड़ा पुटमेंट फाउंडेशन के सम्माननीय चेयरमैन और एक जबरदस्त सोशल एक्टिविस्ट और एक समाज सेवक नेवड़ा पुटमेंट जिन्होंने इस टूर्नामेंट शेट किया टू डू द टॉस ऑफ द फर्स्ट मैच. क्या कहूँ यार, आप लोग ऐसे लगता है कि हमें भी खेलना चाहिए लोगों के साथ. लेकिन जेन्युइनली बोल रहा हूँ, प्रेरणा अगर हमको मिलती है तो आप लोगों से ही. मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, दिल से बात कर रहा हूँ. और मैं साहब डिसेबल सोसाइटी डॉक्टर गोरेगांव स्पोर्ट्स क्लब, आई थिंक इससे बढ़िया काम कुछ हो नहीं सकता. इन सब सीख कर आगे बढ़ेंगे और स्पोर्ट्स में हिस्सा लेंगे. मेहमानों को, इसलिए मैं मेहमानों के पास पहले गया था क्योंकि हम सब खुश नहीं है. तो आप लोगों को भी मुबारक और खेलिए, मजा लीजिए और हिंदुस्तान का मजा लीजिए. डिसेबल बोर्ड की तरफ से सबको शुभकामनाएं. और ये और आधे इनकी तो बॉडियां देख के मैं डर गया हूँ. आज शाम को जिम जाना ही है. हाँ, thank you for inspiring us and thank you. Yes, now I'll request Mr. Sunil Shetty to please get on with the introduction. First we start with the Bangladesh team, the captain of the team. Are you sir? Aap log aaye mobile, yeah mobile, yeah. Yes, man of the moment, our chief guest for the morning, noted actor, producer, entrepreneur, philanthropist, Mr. Sunil Shetty, doing the honors for this match in this. इस वक्त हमारे चीफ गेस्ट सुनील शेट्टी साहब बांग्लादेश के सभी टीम मेंबर्स के साथ इंट्रोडक्शन करते हैं और उनका हौसला अफजाई भी करते हुए तहे दिल से बांग्लादेश टीम का हमारी भारत माता की इस धरती पर मैं स्वागत करता हूं और इसकी आशा करता हूं कि हमारे मेहमान नवाजी के साथ आप काफी खुश होंगे. इस बांग्लादेश की पूरी टीम के साथ बाबा मोबाइल जरा पीछे एक खाली इतना गुस्से से मत देख भाई. क्या बोला यार वो अन्ना के साथ है, इसको तो लग रहा है ज्यादा. ये सर, अरे सर सर अरे हमारे के साथ उनका परिचय होता हुआ भी करते हुए अन्ना से ज्यादा बेहतरीन इस इवेंट के लिए हमें प्राप्त नहीं हो सकती थी, इस बात में कोई संदेह नहीं. और
सुनील शेट्टी जी ने वाकई में इस क्रिकेट इवेंट के ओपनिंग फंक्शन में आकर चार चांद लगा दिए। हमारे सभी ऑर्गेनाइजर्स के लिए भी ये बहुत बड़ी बात है और हैट्स ऑफ टू सुनील शेट्टी सर, व्हाट अ फैंटास्टिक ह्यूमन बीइंग। जिंदगी जिंदा दिल्ली का नाम है। और मैं सभी से दरखास्त करता हूँ कि नेशनल एंथम के लिए अटेंशन में रहे। वी हैव गॉट द चेयरमैन ऑफ होमटेक्स मिस्टर दिलीप पटेलिया। अन्ना इस तरफ साउंड इंजीनियर प्लीज बी रेडी फॉर द नेशनल एंथम। अन्ना आपकी चो आप अरे मजा थोड़ा हाथ इधर अन्ना थोड़ा इधर से बस बस चलेगा बस बस हां थैंक यू सर कैमरा नीचे रखो। बाबा ने I'm not afraid of the dark.
Yes, now may I request team Ramesh ji. इतना लोग रहेगा तो क्या यस अरे हिंदी बोल अरे समझत नहीं अरे थोड़ा साइड लो यार कुछ दिख नहीं रहा शादी के गए इसमें एम्पायर जरा पीछे हो जाना Yes, Bangladesh will take the call. अरे ये मोबाइल. So we'll have to wait and watch. ये इसको बोले. It is tails. Bangladesh ने इस मैच के टॉस को जीता है और गेंदबाजी करने का अहम फैसला लिया है. Yes, wishing both the teams all the very best. India has already won up in this series. This is the second match in this three-match series. Yes, wishing both the teams all the very best and may the best team win. And a big, big salute to Mr. Sunil Shetty for having made his presence felt. वाकई में उनके यहाँ आने से चार चांद लग गए और I'm sure अब बोलो क्या अन्ना दो कैप्टन के साथ देखते हैं best forward and play some wonderful cricket. Once again a big, big thank you to Sunil sir. अन्ना अरुण रशीद जी का मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस तरह के क्रिकेट को जन्म देने वाले अरुण रशीद जी है क्रिकेट ऑन अ व्हीलचेयर कमाल की कॉन्सेप्ट और ऑर्गेनाइजर्स को एनजीओ को पुटमैन जी को मुबारकबाद देना चाहूँगा कि यू नो ऐसे इनिशिएटिव हमें लेना चाहिए भगवान ने हमें सब कुछ दिया हुआ है और हम खेलते कूदते रहते हैं लेकिन इनकी आप अगर एनर्जी देखेंगे और इनकी स्पिरिट देखेंगे तो शायद हमें बहुत कुछ सीखने मिलता है इसलिए जब मुझसे कहा गया कि ऐसा एक टूर्नामेंट हो रहा है और वो भी बांग्लादेश और इंडिया के बीच तो मुझे लगा कि मेरा यहाँ होना बहुत ही ज़रूरी है मेरा हमेशा मानना है कि ज़िंदगी में हमें ज़िंदगी ने हमें और ऊपर वाले ने हमें इतना कुछ दिया है अगर हम किसी भी तरह से इनके लिए और उन अंडर प्रिविलेज लोगों के लिए कुछ कर सके तो बहुत बड़ी बात है आई थिंक स्पेशली एबल्ड कहते हैं हमें डिसेबल्ड नहीं कहते लेकिन बट यस स्पेशल जितने नॉर्मल क्रिकेटर को फैसिलिटी मिलती है उतने डिसेबल को नहीं मिलती है तो फिर उनको कुछ ध्यान देना चाहिए आई थिंक ध्यान दे रहे हैं अच्छे लोग ध्यान दे रहे हैं अगर मीडिया ऐसे और फैलाए तो और फोकस रहेगा मैं अपनी एक एनजीओ चलाता हूँ सेव द चिल्ड्रन इंडिया के नाम से और बहुत काम करते हैं हम लोग स्पेशल बच्चों के लिए टूर्नामेंट भी लगाते हैं जहाँ महाराष्ट्र से कम 18-19 टीम्स आते हैं तो आई थिंक इस बार भी महीने डेढ़ महीने में हम वो ऑर्गेनाइज करेंगे और उनकी उत्साह देखकर ही हमें मन करता है कि नहीं यार हमें भी कुछ करना चाहिए उनके लिए और कुछ तो वैसे ही इंडिविजुअल जब आगे आते हैं इसमें बहुत फ़र्क पड़ता है इसलिए मेरा मानना है ज़िंदगी में हमेशा देख कर भूल जाओ लेकिन जब आप कुछ एक्सेप्ट करते हो उसको कभी भूलो मत तो ये छोटी छोटी चीज़ें अगर हम ध्यान रखें और हर इंसान किसी न किसी कॉज से जुड़ा रहे तो आई थिंक बहुत कुछ हो सकता है बिना दूसरे क्या करते हैं वो देखे अगर हम खुद करें तो वो बेहतर रहता सर कभी पॉलिटिकल रीजंस के लिए स्पोर्ट्स पर्सन या आर्टिस्ट को बैन किया जाता है मैच के लिए या क्रिएटिव मीडियम के लिए क्या करना वो कितनी दुखी बात है आई मीन डिपेंड्स आज अगर आप पॉलिटिकली बात करो और अगर आप क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया की बात करो तो जो हुआ उनको भुगतना पड़ा
लेकिन हर एक से गलती होती है, तो कहीं ना कहीं हमें माफ़ भी कर देना चाहिए। अगर हमें जेन्युइनली लगता है कि यू नो ये दोबारा उनसे नहीं होगा, तो हमें माफ़ भी करना चाहिए, सिचुएशन देखकर करना चाहिए। और पॉलिटिकली हम फ्रॉम अ मीडिया पर्सपेक्टिव अगर उसे कंट्रोल किया जाए, देन अपने आप पॉलिटिक्स स्टेज आउट ऑफ स्पॉट। से बायोपिक का दौर चला रहे, देखा जाए तो संजय दत्त की बायोपिक बन रही है, अगर आप पे बने तो सुटेबल एक्टर कौन होगा आपके हिसाब से? मेरी बायोपिक बनने के लायक नहीं है, लेकिन संजय दत्त की बायोपिक बन रही है, और आई थिंक रणबीर से बढ़िया और कोई नहीं, क्योंकि कहीं ना कहीं रणबीर के पिक्चर्स भी देखो तो लगते ही है वो संजय दत्त इन हिज हेड इज। या थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। तू आ रही है सर, क्या कहना है? एक मिनट, इतना अच्छा इनिशिएटिव जो आपने किया, फिर इतना किया आपको ये शुरू करने के लिए कहना चाहेंगे जो सपोर्ट किया आपको सुनील शेट्टी आया है इस इवेंट पे? सबसे पहले तो मैं टीम को, दोनों टीम को मेरी शुभकामनाएं हैं कि जो आज मैच हो वो भले इंडिया की तरफ या बांग्लादेश की तरफ हो, लेकिन हमारी दोनों टीम को मेरी शुभकामनाएं हैं। और दूसरा मैं ये कहना चाहता हूं कि लोग जो है ऐसा है कि गवर्नमेंट इनको थोड़ा ध्यान देना चाहिए, इनके जो आगे के लिए फ्यूचर के लिए, और इनके ऊपर ध्यान अगर दिया जाए तो आज हम जैसे लोग इनिशिएटिव नहीं लेंगे। तो अगर मेरा रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट को उनके इनको हेल्प करना चाहिए। तो आपको कौन सपोर्ट कर रहे हैं इस इनिशिएटिव में? गवर्नमेंट की तरफ से बोले सपोर्ट नहीं होता उतना ज़्यादा, कॉर्पोरेट्स कौन सपोर्ट कर रहे हैं आपको इस इनिशिएटिव में? नहीं, ये जो है वो ऊपर वाला सपोर्ट कर रहा है पूरी फिल्म इंडस्ट्री इसके अंदर, और इंडस्ट्री के लोगों ने इसके साथ में हमारा बहुत जोरों से सहयोग दिया है, और मैं चाहता हूँ कि वैसा ही सपोर्ट जो है हमारे सरकार की तरफ से इनको दिया जाए, ये मेरी सरकार से मांग है। तो चाहते हैं कि और भी लोग इस तरह के इनिशिएटिव से आपसे प्रेरणा लें, आप जो काम कर रहे हैं उससे प्रेरणा लें, और बिल्कुल प्रेरणा लेना चाहिए और लोगों को आगे आके इन ऐसा सब इवेंट्स को सपोर्ट करना चाहिए। सर आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में, इस इनिशिएटिव के बारे में? ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है क्योंकि मैं एक क्रिकेट प्लेयर रह चुका हूँ, और पूरे शरीर से खेलना और ऐसे व्हील चेयर पर खेलना, और ये तो समझ से ही बाहर है, और इतना, और दोनों टीमों के लोग को मैं ऑल द बेस्ट कहता हूँ। और सर के बारे में क्या कहेंगे जो उनका ये इनिशिएटिव है जो अपनी तरफ? बहुत बढ़िया, इन्होंने जो इनिशिएटिव लिया है इससे बढ़िया नहीं है, और ये मैडम ने जो सारा किया है एक अलग सी चीज़ है। मैम बताइए कितनी ज़्यादा प्राउड फीलिंग आ रही है कि इस तरह के इनिशिएटिव कर रहे हैं, काफ़ी नॉवल कर हमें बहुत अच्छा लग रहा है, बिकॉज़ ये जो चीज़ है बहुत ही डिफरेंट है, जो आज तक क्रिकेट जो खेली गई है उससे ये बिल्कुल ही डिफरेंट है, तो हमें बहुत ही प्राउड फील हो रहा है कि हम आज इतने का मतलब हमें ये मौका मिला है कि हम इसको प्रूव कर सकें इस सुनील शेट्टी जी ने हमारे इस टीम को, हमारे इस नेवड़ा भाई को, इनके फाउंडेशन को बहुत सपोर्ट किया है, और कल का जो टीम है, कल की टीम में मिस्टर संजय दत्त हमारे को सपोर्ट करने आ रहे हैं। फिल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े सलाहकारों ने हमको सपोर्ट किया है, नेवड़ा भाई को सपोर्ट किया है, और इसीलिए हम लोग ये सब इन लोग के लिए कर पा रहे हैं, और इन लोग के लिए करना बहुत ज़रूरी है। नेवड़ा भाई ने कदम उठाया, बहुत अच्छा कदम उठाया है, भगवान उनके साथ है। मैं तो सबसे पहले नेवड़ा भाई को शस्त्र प्रणाम करूंगी कि ये जो कदम इन्होंने उठाया है ये आज तक किसी ने ना सोचा था ना किसी ने लिया था। कहते हैं ना कि परिंदों को परवाज मिलेगी एक दिन, ये फैले उनके पंख बोलते हैं, और वही लोग खामोश रहते हैं अक्सर जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। ये नेवड़ा भाई का हुनर बोल रहा है, जो उन्होंने ऐसे लोगों को उठाया है जो खुद अपने पैरों पर नहीं चल सकते थे। मैच जो नॉर्मल इंसान के लिए सपोर्ट करना एक बहुत बड़ी बात नहीं, इनको सपोर्ट करना ये हौसलों की जंग है, इनके हौसलों को हमारा सलाम है, और इनके हौसलों को हमारा सलाम है, और हम चाहेंगे कि दोनों में से जो भी जीते जीत हौसलों की होगी, जिन किसी टीम की नहीं होगी, ये जिन उन हौसलों की होगी जो ये व्हील चेयर पर बैठ के कैच लेंगे, बैटिंग करेंगे, वो ये हौसलों की जंग है, और ये हौसलों में जो भी जीते हमारा उनके लिए प्रणाम है। सर आपसे जानना है आपकी प्रक्रिया क्या है इस बारे में? ऑल द बेस्ट दोनों पाल क्रिकेटर को, ऑल द बेस्ट, थैंक यू। वी विल कंसल्ट बोथ द अंपायर्स के किसे हमें बेस्ट बैट्समैन, बॉलर, फील्डर और खिताब देना चाहिए। ऑल दीज प्लेयर्स विल बी गिफ्टेड ओपनेक्स सनग्लासेस। यस, अ बिग बिग थैंक यू टू नेवड़ा पुटमैन फाउंडेशन फॉर दिस वंडरफुल ऑर्गेनाइजेशन। चलो।
स्कोरर कहाँ पर है? स्कोरर को यहाँ पर उसके बगल में बैठना होगा। क्लब के इस मैदान पर क्रिकेट का एक अनोखा रूप हमारे सामने पेश होगा और इस अनोखे क्रिकेट का लुफ्त बांग्लादेश व्हीलचेयर क्रिकेट टीम यहां पर मौजूद है। दूसरी तरफ वहां पर विकेट कीपर ने वहां पर गेंद को पिकअप किया और फिर से एक बार द बॉल इन प्ले। इस बीच दो रन बड़ी आसानी से प्राप्त कर लिए, रन संख्या अब दो रन पर, दो रन बिना कोई नुकसान के इस मैच के टॉस को जीता है बांग्लादेश ने और गेंदबाजी करने का अहम फैसला लिया है। A slow and steady start here, lots of cricket left to be played in this match, 20 overs का ये क्रिकेट मैच बड़े जज्बे के साथ यहाँ पर दोनों टीम्स खेलते हुए आज इस गोरेगांव स्पोर्ट्स क्लब के मैदान पर इंडियन टीम और बांग्लादेश व्हीलचेयर टीम अपने क्रिकेटिंग जलवे यहाँ पर दर्शाएंगे। गेंदबाजी करते हुए रिपॉन, एक बहुत ही अनुभवी प्लेयर बांग्लादेश टीम के की बॉलर, गेंदबाजी का भार संभाले हुए फार एंड की तरफ से अच्छी तरह से टैप कर दिया शॉर्ट कवर्स के क्षेत्र में, अच्छी फील्डिंग, वहां पर रन संख्या थमी हुई। इस सीरीज के पहले मैच को जीता था इंडियन टीम ने, एक जबरदस्त शॉट और बेहतरीन फील्डिंग का नमूना वहां पर अपने व्ही चेयर में से छलांग लगाते हुए इस गेंद को रोकने का प्रयास किया है। दूसरा रन लेने की संभावना लेकिन अंत में केवल एक ही रन से संतुष्ट। अच्छे क्रिकेट का नजारा यहाँ पर पेश होता हुआ, थोड़ा सा अनोखा क्रिकेट है लेकिन जज्बे में कोई कमी नहीं, हुनर में कोई कमी नहीं। हमारे सभी जाबाज खिलाड़ी आज इंडियन टीम और बांग्लादेश टीम के लिए अपने क्रिकेटिंग हुनर दर्शाते हुए पूरे क्रिकेटिंग ग्लोब पर अब फिजिकली चैलेंज क्रिकेट ने एक बेहतरीन स्थान स्थापित किया है और हमारी इंडियन क्रिकेट टीम ने थाईलैंड का टूर किया है, मलेशिया का टूर किया हुआ है, नेपाल का टूर किया हुआ है, सिंगापुर का टूर किया हुआ है और अब मई महीने में पाकिस्तान में भी एक सीरीज के लिए इंडियन टीम जाने वाली है। बांग्लादेश भी एक लाजवाब टीम है, जो लास्ट सीरीज हुई थी इंडिया के सामने उस सीरीज को 2-1 जीता था बांग्लादेश ने। इस सीरीज में द इंडियन टीम इज 1-1, दिस इज द सेकेंड मैच एंड इंडिया इज ऑलरेडी 1-0। पहले ओवर की समाप्ति पर रन संख्या है 3 रन बिना कोई नुकसान के शान, एंड मोर देन एनीथिंग एल्स शी इज एसोसिएटेड विद अ लॉट ऑफ सोशल वर्क, शी इज अ फिलैंथ्रोपिस्ट एंड शी इज प्रॉमिस्ड टू बी एट दिस काइंड ऑफ इवेंट्स, शी विल डेफिनेटली मेक अ प्रेजेंस फेल्ट। शी इज नॉट हियर जस्ट टू ऐड टू द ग्लैमर क्वोशन्ट, शी इज इंडीड हियर टू कंट्रीब्यूट इन सम वे ऑर द अदर टुवर्ड्स दिस फैंटास्टिक कॉज। अ बिग बिग थैंक यू टू इस्पिता and here's wishing all the very best on behalf of the disabled sporting society that may you scale new heights in your profession and may you keep up the good work. Itchin
ठीक है, दूसरे ओवर का आगाज होता हुआ गेंदबाजी का भार संभाले हुए इस शानदार टूर्नामेंट का आगाज हुआ और आप सभी का जज्बा देखते हुए मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। एंड आई प्रॉमिस द डिसेबल्ड स्पोर्टिंग सोसाइटी ऑन बिहाफ ऑफ ऑल टेक स्पोर्ट्स टू बी पार्ट ऑफ ईच एंड एवरी इवेंट ऑफ दिस। वाइड डिलीवरी का वहाँ इशारा से लेकर के मैं तो कहूँगा कि इन सभी प्लेयर्स के लिए एक जीने की राह है। पॉइंट के क्षेत्र में उस बॉल को टैप किया अपने बीच बांग्लादेश सीमा सिंगापुर पाकिस्तानी आने सभी टीम्स की स्थापना में भी हरुण रशीद जी और डिसेबल स्पोर्टिंग सोसाइटी का एक बड़ा हाथ रहा है। और मेरे ख्याल से सभी ऑर्गेनाइजर के लिए एक बहुत बड़ी बात थी कि सुनील शेट्टी मेड इट टू दिस इवेंट और सुनील शेट्टी जी की उपस्थिति ये दर्शाता कि इवेंट में वाकई में उनका सफल इवेंट रहा है। बहुत सारे क्रिकेट खेलना बाकी है लेकिन वन ऑफ द स्टार सुनील शेट्टी जी स्पोर्ट्समैन एट हार्ट। बहुत सारा चैरिटी वर्क भी सुनील शेट्टी और उनकी वाइफ और उनकी डॉटर करते हैं के लिए एनिमल वेलफेयर के लिए बहुत सारा ऐसा काम करते जो हमारे सामने अब तक आया भी नहीं है तो इससे बेहतर इंडस्ट्री शायद इस टूर्नामेंट को उपयोग के लिए आपकी प्राप्त नहीं होती। तो बिग बिग है सुनील शेट्टी और यहाँ पर संजू बाबा यहाँ पर पधारने वाले का एक चैरिटी इवेंट शायद यहाँ पर होगा। अहम भूमिका निभाई हमारे ललित भाई जो उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ।
Yes, sir, there is the chairman of Optex Sports, Mr. Dilip Patel, alongside the members of the Indian team. Rameshji, ये तो मैंने शुरुआत में जो मुझे इसी के साथ आपने आला जोड़ा और आने वाले दिनों में आप सब रिश्ते को इतना बहुत ही अच्छा स्वागत के लिए इतना रास्ता रहा है आप सभी के क्रिकेट के जज्बे को आदेश क्रिकेट के भी क्रिकेट के दोनों तरफ के जज्बे को आप सलाम करते हैं वाकई में काबिले तारीफ के लायक है जिस तरह का क्रिकेट आप खेलते हैं जिस तरह से आप आपकी जिंदगी में इन स्पाइट ऑफ चैलेंजेस सफलता के शिखर आप झूम रहे हैं वाकई में काबिले तारीफ बात है और अब जैसे लोगों के लिए भी आप एक बहुत बड़ा इंस्पिरेशन हो यू आर ऑलमोस्ट लाइक रोल मॉडल्स फॉर दिस कॉन्टेंट एंड इस 30 प्लस 13 रन बिना कोई नुकसान अच्छी शुरुआत इस वक्त एक जबरदस्त सच्ची दानी यहाँ पर मतलब की हुई उसी आदर्श पर चलती हुई बांग्लादेश विचर क्रिकेट टीम की एक लाजवाब टीम है बने रहे और मे बी 2-1 और 3-0 बट इंडिया विल डेफिनेटली मूव इन दिस कैटेगरी टू सपोर्ट द टीम इस ओवर में लक्ष्य क्या है 14 रन 14 फॉर द लॉस ऑफ नो विकेट्स इस वक्त सभी प्लेयर्स दर्शाते हुए सभी जाबाज सिपाही बांग्लादेश की जाबाज सिपाही और भारत माता की जाबाज सिपाही व्हीलचेयर क्रिकेट एसोसिएशन के माध्यम से इस वक्त एक तगड़े क्रिकेट मुकाबले के बीच जबरदस्त फील्डिंग का नमूना और एक जिस तरह से जॉन्टी रोड्स छलांग लगाकर गेंद को फील करता था उसी तरह से व्हील चेयर में से छलांग लगाकर हमारे सभी जाबाज फील्डर्स फील्डिंग करते हैं संजय वाकई में दो मरतबा जबरदस्त फील्डिंग की है हम जैसे क्रिकेटर्स के लिए भी हम आप एक आदर्श बन चुके हैं इस बात में कोई संदेह नहीं डिफेंड कर दिया स्क्वायर लेग के क्षेत्र में सीधा फील्डर के हाथों में वहां पर रन संजय इंडियन व्हीलचेयर क्रिकेट टीम ने मलेशिया में पाकिस्तान के अगेंस्ट टूर्नामेंट खेली थी सीरीज खेली थी जिसमें 2-1 से हम हारे थे अगेंस्ट पाकिस्तान आगरा टूर भी किया था 2016 में जिसमें मैच व्हाट अ फैंटास्टिक शॉट ऑफ द ब्लेड ऑफ सौरव ताकि सम्मानजनक स्थिति में आ सके दूसरी तरफ बांग्लादेश क्रिकेट टीम भी जद्दोजहद करती हुई किसी भी तरह से इस मैच को आज जीते ताकि इस सीरीज में बने रहे विनिंग एंड लूजिंग इज अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ एनी प्रोफेशनल स्पोर्ट लेकिन आज अब बांग्लादेश से हमारी भारत माता की धरती पर क्रिकेट हुई थोड़ा सा क्रिकेट खेलना जरूर बाकी है लेकिन इस वक्त काफी हद तक इंडियन टीम का पलटा भारी
दूसरी तरफ बांग्लादेश की टीम बिल्कुल आक्रामक फील्डिंग लगाती हुई उस पहले विकेट की खोज में गेंदबाजी करते हुए रूपेन मेरे ख्याल से बांग्लादेश टीम का स्टार बॉलर है। रिपोर्ट हमारे दोनों अंपायर्स का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं। एक अंपायर है इंडिया से और दूसरे अंपायर नेपाल से आए हैं यहां पर इस सीरीज में ऑफिशिएट करने के लिए। वाइड इश डिलीवरी विल हैव टू वेट फॉर द अंपायर्स सिग्नल व्हिच कम्स थ्रू वन एक्स्ट्रा रन अप ऑन द बोर्ड टेक्स द टैली टू नाउ 24। मेरा रिपोर्टर भी आ रहा है अभी आया सब खत्म हो गया तो किधर है वो जा रहे हैं देख नहीं रहे थोड़ा सा पिछड़ी खेला लेकिन विकेट डीप गली के क्षेत्र में वहां पर द फील्डर कवरिंग द ग्राउंड इन गुड टाइम केवल एक ही रन से संतुष्ट होना पड़ा जहां पर शायद दूसरा रन मिल सकता था लेकिन बड़ी तेजी से ग्राउंड को कवर करते हुए फील्डर ने उस मौके पर केवल एक ही रन दिया। एक अच्छी साझेदारी पनपती हुई यहां पर अतुल और सौरभ के बीच अच्छी गेंद को पूरी तरह से सम्मान देते हुए शॉर्ट मिड विकेट के क्षेत्र में किया रन संख्या में कोई बढ़ोतरी नहीं। वाइट का इशारा इस ओवर में थोड़ी सी दिशाहीन गेंदबाजी की है वहां पर रिपोर्ट ने ज्यादातर बिल्कुल सटीक गेंदबाजी करते लेकिन थोड़ा सा भटके वहां पर उस ओवर में रनअप को ठीक तरह से फिर से एक बार बात कर दी। अच्छी गेंद डिलीवरी कमिंग रिप के जब बैट्समैन कोई मौका नहीं कि अपने आर्म्स को फ्री करे केवल सम्मान देते हुए टैप कर दिया। फुल लेंथ डिलीवरी ड्राइव किया क्रॉस पैड के साथ वहां पर सीधा फील्डर के हाथों में जिन्होंने कोई गलती नहीं की। बांग्लादेश ने इस मैच में वाकई में काबिल तारीफ फील्डिंग अब तक की है। दो या तीन ऐसे मौके खराब हो गया अभी फोकस आउट जाए तो भी पता नहीं चलता।
शुरुआत यहां पर इंडियन टीम के लिए। बांग्लादेश की टीम इस वक्त उस पहले विकेट की खोज में। इसका ये जो ऑटो ये मैनुअल जो है ना ऑटो में मैनुअल में रखना मत, मैनुअल ऑटो में रख। ओ अच्छा समझ गया ये वाला। इस बीच सौरभ के बल्ले से इस टाइम का सबसे पहला छक्का निकलता हुआ जबरदस्त शॉट और बड़ी तेजी के साथ एक जबरदस्त लक्ष्य की तरफ बढ़ती हुई इंडियन टीम बांग्लादेश की टीम थोड़ी सी शुरुआत नाजुक स्थिति में नजर आते हुए उस पहले विकेट की खोज में। लेकिन इस वक्त टू परफेक्शन 50 plus on the board. Accreditation stuff to the BJP office. Exactly. And all that shit. Now it's like, you know, neither here, neither there. No, no, I don't want to talk to her. I don't want to talk to her. Now it has gone beyond what I expected. So let it be. This is what. सजाते हुए गिविंग द फिनिशिंग टच।
डाउन द लेग साइड फ्लिक कर दिया विकेंड स्क्वायर लेग के क्षेत्र में फाइन लेग से फील्डर बड़ी तेजी से आते हुए छलांग लगाई और वहां पर गेंद को रोका, केवल एक ही रन से संतुष्ट होना होगा। इसके पहले का मैच जो शॉट यार लॉफ्टेड शॉट कमिंग ऑफ द ब्लेड ऑफ सौरभ With that boundary, the score now races on to 4. पीछे एक जबरदस्त शॉट और उतनी अच्छी फील्डिंग, वहां पर रन आउट होने की संभावना, विल टू वेंडर बॉच अंत में सुरक्षित अपने घर वापस, बिल्कुल महफूज, कोई खतरा नहीं, कुछ पलों के लिए दिल हलक में रहा। विकेट फाइनल की दिशा में गेंद जाती हुई, एक रन तो वहां पर बड़ी आसानी से ले लिया और एक ही रन से संतुष्ट होना होगा। उस एक रन के साथ रन संख्या बढ़कर अब 65 रन, 65 एन एब्सोल्यूट ड्रीम स्टार्ट फॉर द इंडियन टीम इन दिस सेकेंड मैच ऑफ द सीरीज। दे आर ऑलरेडी वन अप और जिस तरह से इंडियन टीम क्रिकेट खेल रही है आज ही इस सीरीज को अपने नाम करना चाहेंगे। अच्छी गेंद वहां पर, द थ्रेडेड फिंगर गोज अप, पहला विकेट वहां पर गिरता हुआ, जिस पहले विकेट की खोज में थे बांग्लादेशी टीम उस विकेट को हासिल किया है और देख रहे हैं कि अब इस विकेट के चलते किस तरह से नई रणनीति के साथ अब बांग्लादेश की टीम इस मैच में वापसी करने का प्रयास करती है। जीते, दूसरी तरफ इंडिया यही चाहती है कि आज ये सीरीज अपने नाम कर ले। मी पर्सनली टिल दिस पॉइंट इन टाइम दिस इज फैंटास्टिक क्रिकेट। बहुत सारे इवेंट्स मैंने एंकरिंग की है, कमेंट्री की है, लेकिन आज के इस इवेंट में पार्टिसिपेट टू द टू न्यू बैट्समैन टू डू सम कंसोलिडेशन और एक विकेट वहां पर मिलता हुआ, पहले गेंद पर क्लीन बोल्ड होकर पेविलियन में वापस आते हुए नए बल्लेबाज बांग्लादेश पूरी तरह से अब रंगत में आती हुई विपरीत परिस्थिति को मात देकर अब जीत की तरफ बढ़ती हुई बांग्लादेश की टीम। दूसरी तरफ इंडियन टीम में बिल्कुल मायूसी छाई हुई है, तीन टॉप ऑर्डर बैट्समैन अब पेविलियन में वापस